हाल चाल है आप सबके। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खैरियत से होंगे। मैं हूँ मोहम्मद हसन और मैं हूँ मोहम्मद अहमद और आप देख रहे हैं दिल्लियाँ गल्ला 0.2। आज हम निकले हैं दरियाए झेलम की सैर पे, तो ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हम आपको भी दरियाए झेलम की सैर करवाएंगे और वहाँ के बहुत ही खूबसूरत व्यू भी आपको दिखाएंगे। और तो चलिए हमारे साथ दरियाए झेलम की सैर पे। इससे पहले कि आपको सैर करवाएं, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पे क्लिक करना और वीडियो को लाइक लाजमी करना। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. जी तो हम दरियाए झेलम की सैर पे निकले हुए हैं, सफ़र पे निकले हुए हैं और वेदर भी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। हल्की हल्की धूप निकली हुई है और बहुत ही खूबसूरत व्यू है। और बस दरिया झेलम यहाँ से चंद किलोमीटर की मुसाफत पर है। तो आइए चलिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिएगा। And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. जी तो हम दरियाए झेलम के ऐन करीब पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पे ये दरिया की मछलियाँ पड़ी हैं, मैंने सोचा ये भी आपको दिखाऊं। तो ये दरिया की जो है खालिश मछलियाँ हैं, कोई फार्मर्स की नहीं है, ये दरिया की जो है इसे सिंधी खगा बोला जाता है। तो ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम आपको और भी बहुत कुछ दिखाएंगे। और कमेंट में बताना कि आपको फिश अच्छी लगती है या नहीं। On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. हम दरियाए झेलम पे पहुंच गए हैं। अब यहाँ पे टिकटॉक वीडियोस भी शूट करेंगे और यहाँ का बहुत ही खूबसूरत मंजर है। अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखाए दरियाए झेलम का सूरज का एक खूबसूरत व्यू है। और ये जगह बड़ी ही खूबसूरत जगह है। अक्सर हम यहाँ पे शाम के वक्त आ जाते हैं। तो हम अक्सर यहाँ पे कभी कभार फिशिंग के लिए भी आते हैं और हमें फिशिंग का बहुत शौक है। जी हम अक्सर यहाँ पे फिशिंग के लिए भी आते हैं और बहुत ही इंजॉय करते हैं। ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम आपको यहाँ के और भी बहुत से व्यू दिखाएंगे। जी तो हम दरियाए झेलम के किनारे पे खड़े हैं, यहाँ का एक बहुत खूबसूरत व्यू है। पीछे हम बहुत से व्यू छोड़ के आए हैं क्योंकि हमें महकमा हाईवे वालों ने हमें वहाँ पे वीडियो कैप्चर करने नहीं दी। सो हम फिर यहाँ पे आ गए हैं। मज़ीद आपको हम नेक्स्ट वीडियो में वहाँ के व्यू भी बहुत अच्छे दिखाएंगे और यहाँ पे भी बहुत खूबसूरत व्यू है। आइए हमारे साथ, हम आपको और बहुत कुछ दिखाते हैं। जी तो हम इस बोट में आ गए हैं, तो आपको जो पानी के अंदर जाके आपको वहाँ के व्यू दिखाएंगे और दिखाएंगे कि कैसे एंजॉय किया जाता है। जी तो चलाएंगे भाई, चलें। हम चलने लगे हैं, अल्लाह खैर करे। पानी के अंदर जाके देखते हैं कि यहाँ का कैसा फील होता है कि आप जब एक बोट में बैठे हों और यहाँ की सैर तफरीह कर रहे हो।
चुका है, यहाँ पे हमारी वीडियो मुकम्मल होती है। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम आपको बहुत कुछ दिखाएंगे जी। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना, बेल आइकन पे क्लिक करना और कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना। ओके, अल्लाह हाफिज़।